apple. B ball. C cat. D the dog. E elephant. F fish. Z grapes. H hen. I ice cream. J jug. K kite. L lion. M monkey. N nest. O orange. P parrot. Q queen. R rose. S sun. T tiger. U umbrella. अब देखो ये वाला ए जो यू का है वो वाला है छोटा ए। देखो एक तो था ए वो बड़ा था हमारा ए। देखो सबसे पहले ए था ना, ये वाला है ना, इसकी साउंड बहुत बड़ी होती है, सबसे बड़ी इसकी होती है। दूसरी जो साउंड है हमारी देखो ई की, नीचे देखो हाँ ये हमारी कैसी है ई ए, थोड़ी सी उससे थोड़ी छोटी। उसके बाद आती है हमारी यू की, यू ए अम्ब्रेला। ये बहुत अम्ब्रेला है, इसकी साउंड और भी छोटी है यू ए ये ठीक है। हाँ आगे वी वैन, आगे चलो वी वैन। डब्ल्यू वॉच। एक्स की आवाज हमारी होती है, इसकी साउंड क्या होती है, आधा क और स होता है, इसको हम बोलते हैं तो ऐसे बनती है एक्सरे। वाई याक, वाई याक, वाई याक। ए एप्पल। अब देखो ये ए की साउंड है हमारी, ए की, ये बहुत बड़ी है, ये सबसे बड़ी ए की साउंड है। ए एप्पल। बी बॉल। सी का कैट। डी डॉग। ई एलिफेंट। अब ये देखो वो ए की हमारी बड़ी साउंड थी, उससे थोड़ी सी छोटी साउंड है ए की, ए की, ये ए की थोड़ी सी छोटी साउंड। उसके बाद है एफ फिश। जी ग्रेप्स। एच है hen. I आइसक्रीम। J jug. K kite. L lion. M monkey. N nest. O orange. P parrot. Q queen. R rose. S sun. T tiger. U अब यू की देखो, यू की ये सबसे छोटी साउंड है ए, हाँ ये बहुत छोटी साउंड है ए। यू अम्ब्रेला। वी वैन। डब्ल्यू वॉच। एक्स की साउंड होती है एक्स, कैसे होती है, आधा कै और से को बोलेंगे तो इसकी साउंड आएगी